Our today's topic is strange case with Britain. You have done one more questions from unification of Italy, unification of Germany, and now I'm going to start with strange case with Britain or unification of UK. So there was ethnic variation in UK, Scottish, Irish, Welsh, English. Here you have to learn 1688, Glorious Revolution came in England in 1688. One more question, in which year Glorious Revolution came in England? 1688, by this monarchy of UK gave its powers to the parliament in a peaceful way, that's why it's called Glorious Revolution. Why is a Glorious Revolution kaha gaya? Because monarchy of UK gave its powers to the parliament in a peaceful manner, no bloodshed, no war in UK. So that's why it is known as Glorious Revolution and it came in 1688. Ab main aapse puchu ke out of these, who were not the part of the ethnic variation of UK? English, Scottish, French, Irish, French. Because kaun kaun the? English, Scottish, Irish, Welsh. So ye na sochna ye question nahi aa sakta. It can also come ek option galat deke pucha jana ke kaun nahi the. Jaise main puchu kaun si country Treaty of Vienna ka part nahi thi? Austria, Britain, इंग्लैंड सॉरी इंग्लैंड तो ब्रिटेन ही है ऑस्ट्रिया ब्रिटेन अमेरिका अमेरिका वाज नॉट द पार्ट ऑफ द ट्रीटी ऑफ वियना तो इस वजह से आपको कोई भी ये क्वेश्चन आ सकते हैं तो ग्लोरियस रेवोल्यूशन का ईयर 1688 क्यों ग्लोरियस है नो ब्लडशेड नो वार एंड पार्लियामेंट को पावर्स पीसफुल वे से किसने दे दी मोनार्की ने Monarchy of UK gave its powers to the parliament in a peaceful way. Now, UK government passed two acts. First act, Act of Union 1707. Act of Union 1707, aapko yaad rakhna hai. By this act, Scotland became the subordinate partner of UK. Scotland became the partner of UK. Scotland ke jo high profile log the, they were forbidden to speak Gaelic language. Unko Gaelic unki language nahi bolne di jati thi. They were not allowed. They were forced to follow the British culture. So by this act, Scotland became the partner of UK. And then Act of Union 1801 mein ek aur act pass hua. That was Act of Union 1801. By this act, Ireland was forced to become the partner of UK. In Ireland, there were Catholics and Protestants. Catholics, jo the, they wanted to be the part of Republic of Ireland. Protestants wanted to be the part of UK. Catholics wanted to be the part of Republic of Ireland. One more question. Protestants wanted to be the part of UK. तो यहाँ पे एक आयरिश मैन था ही लेड द रिवोल्ट आयरिश मैन ही वांटेड टू बी द पार्ट ऑफ रिपब्लिक ऑफ आयरलैंड वुल्फ टोन ये आपको नेम लर्न करना है वुल्फ टोन ही वाज आयरिश मैन एंड ही वांटेड टू बी द पार्ट ऑफ रिपब्लिक ऑफ आयरलैंड अब इसने रिवोल्ट किया वुल्फ टोन ने 1798 बट he was suppressed. इसको suppress कर दिया गया and in 1801 Ireland became the subordinate partner of UK. तो ये आपको one mark questions में learn करने हैं. First is 1688 ethnic variation पता होनी चाहिए then 1688 glorious revolution. क्यों glorious है? No bloodshed, no war. Next आपको पता होना चाहिए Act of Union 1707 then Act of Union 1707 के थ्रू विच कंट्री बिकेम द सबॉर्डिनेट पार्टनर ऑफ यूके स्कॉटलैंड एक्ट ऑफ यूनियन 1801 आयरलैंड
who protested, name the Irishman who protested. Wolfe Tone, because he wanted, he was an Irishman, he wanted to be the part of Republic of Ireland. He didn't want to join UK, but he was suppressed, his revolt was suppressed. And UK ka part ban gaya, Ireland became the partner of UK. So ab aapko yaad karna common national flag, Union Jack. One more question, name the flag of UK, which out of these, which is the flag of, national flag of UK? यूनियन जैक आपको जैसे ऑप्शन देके पूछा जाए, ट्राई कलर है ना, ऐसे ऑप्शन दी जाए आपको तो साथ में यूनियन जैक, तो विच इज द नेशनल फ्लैग ऑफ यूके? यूनियन जैक. तो कॉमन नेशनल फ्लैग यूनियन जैक, कॉमन नेशनल एंथम गॉड सेव अवर नोबल किंग, बट एट प्रेजेंट गॉड सेव अवर क्वीन. पहले था गॉड सेव अवर नोबल किंग. जैसे पूछा जाए कि नेशनल एंथम हो यूके, जनगण मन, अमार तुमार बंगला, या फिर आपको ये वाला गॉड सेव अवर नोबल किंग, तो कौन सा वाला? गॉड सेव अवर नोबल किंग. तो इस वजह से आपने बताना. वन मार्क क्वेश्चन कैन बी ऐसे नहीं आएगा, क्वीन और किंग में से एक देंगे वो तो. अब हम कहते हैं वैसे है तो किंग ही है ना, अलीगढ़ जोन का था. तो एक तो ये कॉमन नेशनल लैंग्वेज इंग्लिश, ये सब कुछ उन्होंने अडॉप्ट किया. तो दोनों कंट्रीज आयरलैंड एंड स्कॉटलैंड बिकेम द कोऑर्डिनेट पार्टनर्स ऑफ यूके. यूके की यूनिफिकेशन में से वन वन मार्क के क्वेश्चंस, फर्स्ट ऑफ ऑल एथनिक वेरिएशन, देन 1688 का ग्लोरियस रेवोल्यूशन, देन 1707 का एक्ट ऑफ यूनियन, 1707 स्कॉटलैंड, इधर आयरलैंड, आयरलैंड में एक पर्सन का नेम लर्न करना है वुल्फ टोन, ही वाज आयरिश मैन, ही डिडंट वांट टू ज्वाइन यूके बट ही वाज सप्रेस्ड, ही हैड टू ज्वाइन यूके, आयरलैंड बिकेम द पार्टनर ऑफ यूके. फिर आपने सारे बताने हैं कॉमन नेशनल फ्लैग यूनियन जैक, कॉमन नेशनल एंथम गॉड सेव अवर नोबल किंग, कॉमन लैंग्वेज इंग्लिश वर अडॉप्टेड बाय ऑल. Ireland and Scotland became the coordinate partners of UK. In this way, UK was unified. Why it was strange case? Because there was no bloodshed, no war. It was unified only by passing an act. Whereas in Germany, there were wars. Whereas in, आप कह सकते हो कि there were wars. Count Cavour ने वार्स लड़ी हैं. उधर Otto von Bismarck ने वार्स लड़ी हैं. But here, no wars. It was unified only by passing only act. So, इसलिए हम कहते हैं strange case. ठीक है? स्ट्रेंज का मतलब है बीच में कुछ, ग्लोरियस का भी मतलब है, नो ब्लडशेड, नो वार, पीसफुल वे से. अपनी पावर्स किसने दे दी? मोनार्की ने. किसको दे दी? पार्लियामेंट. आप फ्रांस पढ़ के आयो, लुई 16th में, तो उसने कैसे सीक्रेट प्लानिंग कर ली थी जब उसकी पावर्स छीन ली थी. व्हेन ही बिकेम कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की मेड सीक्रेट प्लानिंग विद ऑस्ट्रिया एंड प्रशिया. याद आ गया, जब जार की पावर गई थी तो उसको उससे भी टॉलरेट नहीं हुआ था, एंड ही सस्पेंडेड हुआ आफ्टर 75 डेज. याद आ गया? तो ये लोग अपनी पावर्स नहीं छोड़ते थे. बट हियर मोनार्की गेव इट्स पावर्स इन अ पीसफुल मैनर टू पार्लियामेंट, विदाउट एनी वार, विदाउट एनी ब्लडशेड, अपने आप अपनी मर्जी से दे दी थी. तो इसको कहते हैं ग्लोरियस रेवोल्यूशन केम इन यूके. तब आया 1688. तो ये सारे वन मार्क क्वेश्चन है, यू हैव टू लर्न. इसके बाद आपका नेक्स्ट आ जाना है एलेगरी. एलेगरी में आपको लर्न करनी है एलेगरी ऑफ फ्रांस मैरियन. एलेगरी ऑफ फ्रांस, ओके, एलेगरी ऑफ फ्रांस मैरियन. एलेगरी व्हेन अब्स्ट्रैक्ट, व्हेन एन आर्टिस्ट शोड एन अब्स्ट्रैक्ट आइडिया टू अ पर्सन और थिंग, टू अ पर्सन और थिंग. तो इसमें आप बताओगे 19th सेंचुरी के जितने भी, अब नो सब्जेक्टिव क्वेश्चंस ना, तो दैट्स व्हाई मैं इसको एमसीक्यू में कन्वर्ट कर रही हूँ. 19th सेंचुरी के आर्टिस्ट ने फीमेल फिगर को लिया टू रिप्रेजेंट नेशन स्टेट. आप फ्रांस पढ़ के आए हो, रेड कैप सिंबलाइज्ड लिबर्टी. याद आ गया? रेड कैप वहाँ पे बुद्ध की फॉर्म में लिबर्टी को रिप्रेजेंट करते थे. हियर आर्टिस्ट, 19th सेंचुरी के आर्टिस्ट ने नेशन स्टेट को रिप्रेजेंट किया इन द फॉर्म ऑफ फीमेल फिगर. फॉर एग्जाम्पल, हमारी इंडिया की एलेगरी भारत माता है, तो इंडिया के लिए आप कभी भी पैराग्राफ लिखते हो तो आप शी वर्ड यूज करते हो इंडिया के लिए, बिकॉज एलेगरी कौन है? भारत माता. एलेगरी कोई पर्टिकुलर, भारत माता को किसी ने देखा है?
नहीं, पर्टिकुलर कोई पर्टिकुलर वुमेन इज मिथिकल नहीं, सेम एज फ्रांस की भी एलेगरी मैरियन, यू हैव टू लर्न द नेम मैरियन। मैरियन कहाँ की एलेगरी है? फ्रांस की। मैरियन इज एन एलेगरी ऑफ फ्रांस। यहाँ पे मैरियन का इमेज दिया हुआ है, लुक हियर, मैरियन इज एन एलेगरी ऑफ फ्रांस। इसने कॉकेट पहना हुआ है, ठीक है, कॉकेट। आर्टिस्ट ने विजुअल इमेज में मैरियन को कैसे दिखाया? वियरिंग है कॉकेट, कॉकेट पहना हुआ है मैरियन ने। एंड मैरियन के इमेजेस, जो मैरियन के इमेजेस है ना, मैरियन एम ए, मैं बोल देती हूँ स्पेलिंग, एलेगरीज दोनों लिख लो आप, फ्रांस की भी और जर्मनी की भी। दिस इज एन एलेगरी ऑफ फ्रांस, मैरियन, मैरियन इज एन एलेगरी ऑफ फ्रांस। आर्टिस्ट शोड मैरियन वेयरिंग पॉकेट, ये आपको फूल सा पहना हुआ दिख रहा होगा, एलेगरी ऑफ फ्रांस मैरियन। आर्टिस्ट ने इसे कैसे दिखाया? वेयरिंग पॉकेट, पॉकेट, ये पॉकेट पहना हुआ इसने, ये देखो। आर्टिस्ट शोड मैरियन वेयरिंग पॉकेट एंड इमेजेस ऑफ मैरियन, इमेजेस ऑफ मैरियन वर प्रिंटेड ऑन, आर प्रिंटेड ऑन करेंसी नोट, गवर्नमेंट डॉक्यूमेंट्स। स्टैचू ऑफ मैरियन आर इंस्टॉल्ड इन पब्लिक पब्लिक प्लेसेस। दिस ऑल सेपरेट द फीलिंग्स ऑफ नेशनलिज्म, दिस ऑल सेपरेट द फीलिंग्स ऑफ नेशनलिज्म। मैरियन को रेड कैप, द ट्राइकलर एंड पॉकेट पहने हुए दिखाया आर्टिस्ट ने, रेड कैप द ट्राइकलर एंड पॉकेट, ये देखो उसका पॉकेट पहना हुआ, ये देखो साइड पे फूल सा ऐसा पहना हुआ। आर्टिस्ट इन विजुअल इमेज, आर्टिस्ट शोड मैरियन वेयरिंग रेड कैप ट्राइकलर एंड पॉकेट। इमेजेस ऑफ मैरियन आर प्रिंटेड ऑन गवर्नमेंट डॉक्यूमेंट करेंसी नोट एंड स्टैचूज ऑफ मैरियन आर इंस्टॉल्ड इन पब्लिक प्लेसेस। ऑल दिस क्रिएटेड लव फॉर मदरलैंड कंट्री और टू सेपरेट द फीलिंग्स ऑफ नेशनलिज्म। तो आपको ये लर्न करना है, मैरियन इज एन एलेगरी ऑफ फ्रांस, मैरियन इज एन एलेगरी ऑफ। नेक्स्ट इज जर्मेनिया, जर्मेनिया इज एन एलेगरी ऑफ जर्मनी। फॉर एग्जाम्पल जैसे मैं बोलूँ भारत माता इज एन एलेगरी ऑफ इंडिया, बट हम यूरोप कर रहे हैं, तो मैरियन एंड जर्मेनिया आपको करना है, मैरियन इज एन एलेगरी ऑफ फ्रांस, जर्मेनिया इज एन एलेगरी ऑफ जर्मनी। आर्टिस्ट शोड जर्मेनिया, लुक योर वियरिंग क्राउन ऑफ ओक लीव्स, आर्टिस्ट शोड जर्मेनिया वियरिंग क्राउन ऑफ ओक लीव्स, बिकॉज इन जर्मनी ओक स्टैंड्स फॉर हीरोइज्म। आर्टिस्ट शोड जर्मेनिया, आर्टिस्ट ने जर्मेनिया को कैसे दिखाया? वेयरिंग क्राउन ऑफ ओक लीव्स, ओक लीव्स का क्राउन पहना हुआ है यहाँ पे। इन जर्मनी ओक स्टैंड्स फॉर हीरोइज्म, वन मोर क्वेश्चन, इन जर्मनी ओक स्टैंड्स फॉर हीरोइज्म। नेक्स्ट, इट मींस आर्टिस्ट ने जर्मेनिया को कैसे दिखाया? वेयरिंग ओक लीव्स। एंड नेक्स्ट, आर्टिस्ट शोड जर्मेनिया फॉलोन ऑन द नेक, डिफरेंट डिफरेंट आर्टिस्ट शोड जर्मेनिया इन डिफरेंट फॉर्म्स। जैसे भारत माता को पहले चेन्स में दिखाया, व्हेन इंडिया वाज स्लेव कंट्री, फिर फॉर्म एंड डिवाइन दिखाया अभिनंदनाथ टैगोर ने, इंडिया नाउ इंडिया इज अ पीस लविंग कंट्री। डिफरेंट डिफरेंट आर्टिस्ट शोड एलेगरी इन डिफरेंट फॉर्म्स, सेम एज हियर, पहले आर्टिस्ट, अब पहले किसी आर्टिस्ट ने जर्मेनिया को दिखाया फॉलन डाउन ऑन द ग्राउंड। इट वॉज द टाइम व्हेन ट्रीटी ऑफ वर्सेल्स वाज साइंड एंड यू हैव रेड इन नाइंथ दैट इट वॉज अगेंस्ट द प्रेस्टीज ऑफ जर्मनी, जर्मेनिया सैड हैव फॉलन डाउन ऑन द ग्राउंड। And when Hitler re-occupied Rhine Valley, artist showed Germania brave, यहाँ पे brave दिखाया उसको, holding sword in her hand, protecting the Rhine Valley, Hitler re-occupied Rhine Valley ना, Hitler re-occupied Rhine Valley, ninth में पढ़ के आए हो, Hitler ने reconstruction नहीं की थी जर्मनी की, तो artist showed Germania holding sword in her hand, protecting the Rhine Valley, ठीक है। आपको ये तो पिक्चर देखे अगर पूछेंगे, पिक्चर बेस्ड है, अगर इसमें से पूछना तो यही पूछना है। इन विजुअल इमेज आर्टिस्ट शोड जर्मेनिया वेयरिंग ओक लीव्स, क्राउन ऑफ ओक लीव्स,
तो ओक लीफ क्या रिप्रेजेंट करता है? हीरोइज्म। इन जर्मनी ओक स्टैंड्स फॉर, ये ऐसा वाला क्वेश्चन आ सकता है। तो एलेगरी ऑफ फ्रांस मैरियन, एलेगरी ऑफ जर्मनी जर्मेनिया, आपको ये लर्न करना है, ठीक है। नेक्स्ट इज यू हैव टू लर्न ऑल दीज, ये सारे एमसीक्यू हैं। पर्पल बॉक्स, मीनिंग्स ऑफ द सिंबल्स, ये सारे वन मार्क क्वेश्चंस हैं। फर्स्ट इज ब्रोकन चेन्स रिप्रेजेंट बीइंग फ्रीड, ब्रोकन चेन, चेन्स ही टूट गया तो पर्सन क्या हो गया? फ्री। ब्रोकन चेन्स रिप्रेजेंट फ्रीडम, फ्रीडम भी कह सकते हो। ब्रेस्ट प्लेट विद ईगल, सिंबल ऑफ जर्मन एम्पायर स्ट्रेंथ, सिंबल ऑफ जर्मन एम्पायर स्ट्रेंथ। ब्रेस्ट प्लेट विद ईगल, सिंबल ऑफ जर्मन एम्पायर स्ट्रेंथ, स्ट्रेंथ का सिंबल है वो। क्राउन ऑफ ओक लीफ हीरोइज्म, स्वॉर्ड रेडी टू फाइट, रेडीनेस टू फाइट, लड़ने के लिए तैयार। स्वॉर्ड रेडीनेस टू फाइट। ऑलिव ब्रांच अराउंड द स्वॉर्ड, विलिंगनेस टू मेक पीस, पीस लर्न करो ऑलिव के लिए, पीस, ऑलिव पीस। ब्लैक रेड गोल्ड, ब्लैक रेड गोल्ड, आपको बताना जर्मनी के फ्लैग का कलर है। फ्लैग ऑफ लिबरल नेशनलिस्ट इन 1848, याद आ गया, फ्रेडरिक सोरियो के प्रिंट में मैंने ये कलर बताए थे, रेड ब्लैक एंड गोल्ड जर्मनी के फ्लैग का कलर। इसे बाद में बैन कर दिया गया, बैंड बाय ड्यूक्स ऑफ द जर्मन स्टेट। कलर ऑफ फ्लैग ड्यूरिंग 1848, फ्लैग ऑफ जर्मनी ड्यूरिंग 1848 विच वॉज बैंड लेटर बाय ड्यूक्स ऑफ जर्मन जर्मन स्टेट। नेक्स्ट इज रेज ऑफ राइजिंग सन, बिगनिंग ऑफ न्यू एरा, नई सवेर आना। रेज ऑफ राइजिंग सन, जैसे हम कहते हैं करता सूरज, तो वो क्या लेके आता है? नया सवेर आना। रेज ऑफ राइजिंग सन, बिगनिंग ऑफ न्यू एरा। तो ये सारे वन मार्क क्वेश्चन हैं, आपको कोई भी आ सकता है। जैसे रेज ऑफ राइजिंग सन रिप्रेजेंट स्ट्रेंथ, द बिगनिंग ऑफ न्यू एरा। ऑलिव पीस और रेडीनेस टू फाइट, पीस। ब्रोकन चेन्स, फ्रीडम और स्लेवरी। नेक्स्ट क्राउन ऑफ ओक लीफ्स हीरोइज्म। तो लर्न लाइक दिस, ऑल दीज, फ्रॉम ऑल दीज क्वेश्चंस कैन बी फ्रेम्ड। ये सब क्वेश्चन बन के आ जाने एमसीक्यू, और कितनी बार बोर्ड में आ भी चुके हैं, इसमें से वन मार्क क्वेश्चंस कितनी बार आ चुके हैं, अब तो है ही एमसीक्यू, तो यहाँ से तो वो देंगे ही, 100% आ जाने यहाँ से। तो चैप्टर इज नेक्स्ट इज, हाँ जी, बल्कन प्रॉब्लम नेक्स्ट आ गया, नेशनलिज्म एंड इम्पीरियलिज्म। अब इसमें आप बताओगे most serious source of nationalist tension that emerged in 1871 and that was in Balkan. अब आपका आ गया Balkan problem. Balkan problem. यहाँ के inhabitants, Slavs. यहाँ के inhabitants, Slavs. जैसे हम इंडिया के inhabitants हैं तो हम Indians हैं. Balkan के inhabitants, Slavs. और ये Christians. Christians, Slavs, under the control of Muslims. They were under the control of Muslims. किसके अंडर? Sultan of Turkey के अंडर. People of Balkan were Slavs. Inhabitants of Balkans were Slavs. They were under the control of Muslims. Under the rule of Sultan of Turkey. They were not treated properly. They wanted freedom. They wanted freedom. They declared their war of independence. थोड़ा ग्रीस से मिलता है। They declared their war of independence. But as they declared war, big powers involved. अब यहाँ पे आपको big powers बतानी है वन मार्क क्वेश्चन में। रशिया, जर्मनी, इंग्लैंड, ऑस्ट्रो हंगरी, बिग पावर्स। रशिया जर्मनी इंग्लैंड ऑस्ट्रो हंगरी बिग पावर्स इन्वॉल्व। एज दे डिक्लेयर देयर वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस, बिग पावर्स इन्वॉल्व। कौन सी बिग पावर्स थी? रशिया, जर्मनी, इंग्लैंड, ऑस्ट्रो हंगरी।
रशिया वॉन्टेड टू कंट्रोल द एरिया ऑफ ब्लैक सी. रशिया कौन सा एरिया लेना चाहता था? एरिया ऑफ ब्लैक सी. ऑस्ट्रिया वॉन्टेड टू इंक्रीज इट्स होल्ड ओवर बल्कन. रशिया कौन सा पार्ट लेना चाहता था? एरिया ऑफ ब्लैक सी. ऑस्ट्रिया वॉन्टेड टू इंक्रीज इट्स होल्ड ओवर बल्कन. सो देयर वर क्लैशेस बिटवीन दीज बिग पावर्स एंड ड्यू टू दिस फर्स्ट वर्ल्ड वॉर स्टार्टेड. Due to Austria wanted to increase its hold over Balkan. Listen again, I'm going to repeat it again. 1871 की मैं बात कर रही हूँ. Nationalist tension emerged in Balkan. 1871 में Balkan में nationalist tension वहाँ पे क्रिएट हुई, वहाँ पे टेंशन क्रिएट हुई. ऐसा क्या हुआ? Balkan जो था ना, that was people of Balkan were Christians, but they were under Muslims. This was not tolerated by them. They wanted to get freedom. किसके अंदर थे? सुल्तान ऑफ टर्की के अंदर. एंड दे वर नॉट ट्रीटेड प्रॉपरली. दे वांटेड टू गेट फ्रीडम. दे डिक्लेयर्ड देयर वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस. इनकी बैड लक कह दो कि इन्होंने वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस डिक्लेयर की. बिग पावर्स बीच में आ गई. बिग पावर्स आपको पता नहीं थी कि रशिया, जर्मनी, इंग्लैंड, ऑस्ट्रो हंगरी इन्वॉल्व. रशिया क्या चाहता था? वॉन्टेड टू कंट्रोल द एरिया ऑफ ब्लैक सी. ऑस्ट्रिया वॉन्टेड टू इंक्रीज इट्स होल्ड ओवर बल्कन. And in those days, Sultan was known as Sick man of Europe. Sick का मतलब बीमार. Sick man. Sick नहीं लिख देना कहीं. In those days, Sultan was known as Sick man of Europe. Sultan Sick man हो चुका था. तो इसलिए इनको encouragement मिल गई बल्कन के लोगों को. They declared their war of independence. But बीच में आ गई big powers. And due to this, there were clashes between big powers, and this led to the beginning of the First World War. First World War start हुई. ठीक है, पूरे world में First World War. यहाँ से tension create होके क्या start हुई? First World War. Imperialism came. तो imperialism आया पूरे world में. First World War start हुई due to Balkan problem, and Balkan में हम कहेंगे ethnic variation and geographical variation थी. There was ethnic and geographical variation in Balkan. जैसे India में भी geographical variation है. In some parts we are having mountains, in some parts we are having desert, coastal plains. Same as Balkan, वहाँ पे भी geographical variation थी, वहाँ पे भी ethnic variation थी. India we also have ethnic variation. Balkan में भी थी. तो Balkan की states जो थी, it was region of geographical and ethnic variation comprising, you know, listen, Romania, Bulgaria, Albania, Greece, Macedonia, बोस्निया, क्रोशिया, हर्जगोविना, सोल्बनिया एंड सर्बिया, मोंटेनेग्रो. ये सारा कुछ आ रहा है इसमें. बाई चांस मैं इसमें से एक गलत लिख दूं, ठीक है, इसमें मैं टू सिसलीज लिख दूं, मैं लिखूं कि बल्कन कंप्राइजेस रोमानिया, बल्गेरिया, टू सिसली, हर्जगोविना, विच वॉज नॉट द पार्ट ऑफ द बल्कन स्टेट, टू सिसली. तो इसलिए अब ये ना सोचना कि इसको नहीं पढ़ना. सो मैनी स्टेट्स आर गिवन हियर. You have to read their names. क्योंकि इनमें से तीन ठीक दे के गलत दे सकते हैं आपको. तो अगर आपने पढ़ी नहीं होगी तो आप तो किसी को भी गलत कर दोगे. ओनली टेक रीडिंग. क्रैमिंग नहीं मैं करने के लिए करी. अभी बोल के देख लो आपको कितने तो आगे होंगे. रोमानिया, हर्जगोविना, मोंटेनेग्रो, क्रोशिया, बोस्निया, ग्रीस, मैसेडोनिया. तो जब पढ़ोगे अपने आप आ जाएंगे. बीच में अब मैंने बोल दिया टू सिसिलीज, तो वो तो है ही नहीं. तो आपको वहां पे सिलेक्ट करना है विच वॉज नॉट द पार्ट ऑफ द बल्कन रीजन. तो इस वजह से इसको भी वो क्वेश्चन बना के दे सकते हैं. तो इसको लाइकली नहीं लेना. बिग पावर्स पूछ सकते हैं. जैसे बिग पावर्स में एक रॉन्ग बोल दी, ठीक है, यहाँ पे रशिया, जर्मनी, इंग्लैंड, ऑस्ट्रो हंगरी है. तो वो वहां पे दे दें रशिया, फ्रांस, इंग्लैंड. तो कौन सी गलत हुई? फ्रांस. तो ऐसे क्वेश्चन भी आपको लर्न करने. ये ना सोचना कि अभी ये नहीं आएंगे. तो व्हाट्स इंपीरियलिज्म? When powerful and advanced nation dominated weak and backward, that is called. वो कंट्री बन जाती है जो डोमिनेट करती है, वो होती है इंपीरियलिस्ट पावर. जो डोमिनेट होती है वो बनती है कॉलोनी. जैसे इंडिया कॉलोनी थी ब्रिटिश की, बिकॉज ब्रिटेन जो था दैट वॉज इंपीरियलिस्ट पावर. ब्रिटेन पावरफुल एंड एडवांस नेशन थी, इंडिया वीक एंड इंडिया वीक एंड बैकवर्ड कंट्री थी. वीक एंड बैकवर्ड कंट्री जब डोमिनेट करती है, एडवांस एंड पावरफुल नेशन जब डोमिनेट करती है, किसको डोमिनेट करती है? वीक एंड बैकवर्ड को. तो वो कंट्री जो डोमिनेट करने वाली होती है वो क्या बन जाती है? इंपीरियलिस्ट.
और जो डोमिनेट होती है वो क्या बनती है, कॉलोनी। तो ब्रिटेन वाज इंपीरियलिस्ट पावर एंड इंडिया वाज इट्स कॉलोनी। अभी आप नेशनलिज्म इंडिया इस टर्म में नहीं आना, बट मैं एक बात बताती हूँ, आपने नेशनलिज्म इन इंडिया में पढ़ा, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर टर्की गॉट डिफीटेड, याद आ गया, मोहम्मद अली शौकत अली लेड द खिलाफत मूवमेंट। तो यहाँ पे मैं अभी कह रही हूँ, सुल्तान वाज नोन एज सिक मैन ऑफ यूरोप, वही तो हरा था, सुल्तान ही तो हरा था। तो सुल्तान की पावर किन्होंने छीन ली, ब्रिटिश, एंड दैट वाज नॉट टॉलरेटेड बाय मुस्लिम कम्युनिटी। तो इसीलिए उन्होंने मूवमेंट लॉन्च की थी, खिलाफत मूवमेंट। यहाँ से चला आ रहा है वो सारा प्रॉब्लम, ठीक है, बलकन से चला आ रहा है। नेशनलिस्ट टेंशन का भी मर्ज हुई बलकन में 1870 वार, अब याद रहेगा, वहाँ की एथनिक एंड ज्योग्राफिकल वेरिएशन, ज्योग्राफिकल वेरिएशन कंप्राइजेस, वो आपको रीजन पता है। देन किसके अंडर था, सुल्तान ऑफ टर्की, इनहैबिटेंट्स ऑफ बल्कन स्लेव्स। अब बल्कन के जो लोग थे वो कौन थे, मुस्लिम्स, क्रिश्चियंस, कौन थे वो, क्रिश्चियंस। दे डिक्लेयर देयर वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस व्हेन दे व्हेन सुल्तान वाज नोन एज सिक मैन ऑफ। बीच में कौन आ गई, बिग पावर्स, बिग पावर्स पता नहीं चाहिए। तो बिग पावर्स में से रशिया क्या चाहता था, वांटेड टू कंट्रोल द एरिया ऑफ ब्लैक सी, और ऑस्ट्रिया वांटेड टू इंक्रीज इट्स होल्ड ओवर बल्कन। हर कोई बल्कन को अपने अंडर करना चाहता था। देयर वर क्लैशेस, वही क्लैशेस फर्स्ट वर्ल्ड वॉर का रूप ले गई। तो पूरे वर्ल्ड में फर्स्ट वर्ल्ड वॉर स्टार्ट हो गई।